नमस्ते दोस्तों, हमारे YouTube चैनल पे स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बताने जा रहे हैं सीलिंग फैन स्टार्टर के नीचे 6201 बेरिंग अटक गई रहती है। ये हमें बेरिंग किस तरीके से निकालना आपको बतलाऊंगा। ये पुराना स्टार्टर है, मैं वीडियो बनाने के लिए आपको बतला रहा हूँ। देखिए, ये बेरिंग मैं चिपके रखा नहीं है, अच्छा फिक्स हो गई है। देखो, मैं खींच रहा हूँ, ये बेरिंग नहीं आ रही है। ये बेरिंग किस तरीके से निकालना आपको मैं बतलाऊँगा। ये बेरिंग निकालने के प्लेलिस्ट ये बेरिंग निकालने के लिए ऐसा मार्केट में पुल्लर आएगा, और मैं ये बेरिंग निकालने के लिए 1 से 4 वीडियो भी प्लेलिस्ट में अपलोड कर रहा हूँ, जाके देखिए। ये एक न्यू ट्रिक है। देखिए, ये कैसा बेरिंग निकालना आपको इस वीडियो में बताऊँगा। पूरा वीडियो अच्छे से देखिए, पसंद आया तो एक लाइक करो। ये स्टार्टर आके आपके फ्रेंड को पकड़ने के लिए बोलो। देखिए, ये अकेले से काम नहीं होएगा, आपके फ्रेंड को बोल के इस तरीके से पकड़ने बोलो। मेरे पास कोई नहीं है, मैं आपको इस तरीके से पुराना स्टार्टर लेके बतला रहा हूँ, आप फ्रेंड के लेके पकड़ना होगा। ये देखिए, ये स्क्रूड्राइवर वेंडिंग को टच होगा तो वेंडिंग डैमेज हो जाती है। इसके लिए वेंडिंग के स्क्रूड्राइवर के सामने आप टेप मार दो। टेप मारे तो हमारा कोई भी वेंडिंग डैमेज नहीं होएगा। अब ये धीरे से निकालना होगा। देखिए, मैं निकाल के बतलाता हूँ आपको। आप आपके फ्रेंड को ये स्टार्टर पकड़ने के लिए बोलो, नहीं तो वेंडिंग डैमेज हो जाती है। देखिए, मैं इजीली आपको निकाल के बतलाता हूँ। ये बेरिंग के देखिए, स्टार्टर शाफ्ट के लेवल में है। देखिए, इस तरीके से मैं आपको निकाल के बतलाता हूँ, धीरे से निकालना। देखिए फ्रेंड, ये इजीली आ गई है। आपकी थोड़ा 1 से 2 बार ट्राई करो, पक्का आ जाएगी। आप इस तरीके से ट्राई मत करो, आपको फ्रेंड को बोल के ये स्टार्टर पकड़ने के लिए बोलो, नहीं तो ये वेंडिंग डैमेज हो जाती है। देखिए, ये स्क्रूड्राइवर नीचे डाल के हमें इजीली निकाल सकती हैं। आपको देखो, कस्टमर को इस तरीके से पकड़ने बोलो, आपके फ्रेंड को। पकड़े के बाद ये स्क्रूड्राइवर इधर नीचे डालो, ये स्क्रूड्राइवर नीचे डाल के इस तरीके से ऊपर उठा दो, 1 से 2 बार झटके मार के ये बेरिंग इजीली बाहर आ जाती है। ठीक है फ्रेंड्स, ये वीडियो आपको कैसी लगी? अच्छी लगी तो एक लाइक करो, वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, और चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करो। ऐसे इलेक्ट्रिकल वीडियो लाता रहता हूँ। फ्रेंड्स, थोड़ा हिंदी अच्छे से नहीं आती है मेरे को, क्यों बोले तो हम कर्नाटक वाले हैं। ठीक है फ्रेंड्स, धन्यवाद।